हेलो फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक और नया आयुर्वेदिक उपाय लेकर आई हूँ, जो कि है बदलते मौसम के साथ होने वाले जुकाम, खांसी, कफ या फिर मंदाग्नि की समस्या के लिए। दोस्तों, आपने देखा होगा कि बदलते मौसम के साथ आपकी पाचन क्रिया कभी कभी कमज़ोर हो जाती है और इसके साथ ही जुकाम, खांसी जैसी समस्याएं भी बहुत ही आम होती हैं। तो यदि आपको भी इस तरह की समस्याएं हो रही हैं तो आप क्या करें कि चौथाई कप पुदीने का रस इतने ही पानी में मिलाकर रोज दिन में 3 बार पिएं। इससे आपको अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। इसके साथ ही आप 1 गिलास उबलते हुए पानी में पुदीना 2 चम्मच और 1 नींबू निचोड़कर इसकी भाप सूंघें। इससे आपको जुकाम में बहुत जल्दी राहत मिल जाएगी। तो दोस्तों, यह थी छोटी सी जानकारी। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए, ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुँच सके।